नमस्कार दोस्तों, मैं हूं दिलीप कुमार। आप देख रहे हैं हमारा चैनल रेलवे ज्ञान। छोटी छोटी जानकारी आपके पास लाता रहता हूं। तो आज हम बात करने वाले हैं बिना रुके 500 से अधिक किलोमीटर तय करने वाली ट्रेन के बारे में। तो बस मात्र एक ही ट्रेन है और वो ट्रेन है त्रिवेंद्रम निजामुद्दीन राजधानी, जो देश की इकलौती ऐसी ट्रेन है जो बिना रुके 528 किलोमीटर का सफ़र तय करती है। और ये ट्रेन कोटा से बड़ोदरा का सफ़र बिना रुके पूरा करती है। तो ये जानकारी आपको कैसी लगी? अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और ब्लॉग देखने के लिए आप हमारे चैनल ट्रेवल विद दिलीप को सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।